ये भी, हम्म ये वाला, हम्म ये वाला भी आराम से बैठने का है। ये 1 2 3। और ये भी, हम्म ये देखिए खुल गया, ऐसे रखने का है। हम्म अभी हम लोग को क्या है, ये वाला हम्म दाया से बाया घूम रहा है ना, हम्म इसको हम लोग को चेंज करने का है। ये अभी अंदर लॉक है, बाहर ओपन है। हाँ इसको उल्टा पलट दिए। हाँ, हाँ, बाकी ये बाहर खुलने वाला तो है ही। बैठा नहीं है, गिर गया साला। ये ध्यान रखने का है, ये गिरता है, ये निकल जाता है, ये निकल जाता है, ये ध्यान रखने का है। यहाँ बैठा है। अभी थोड़ा इसको हैंडल ले लीजिए, हैंडल लगा के देखने का है हुआ या नहीं हुआ, तो वो जो वाला चेंज करने का है। अच्छा, दोनों तरफ है वो वाला। क्या दिक्कत आ रहा है? टेस्टर किधर है? टेस्टर दे दीजिए, वो बाहर है। ये देखिए, ये बैठा नहीं है ना, इसलिए जा नहीं रहा है। इसको थोड़ा आगे लेके बैठाने का है। हाँ बैठा है। अभी ये बैठा, ये बैठा, ये साला किधर गया? ये साला फिर से गिर गया है। बैठ गया। अभी हैंडल ले लीजिए। ये नीचे का ऊपर, ऊपर का नीचे कर रहे हैं। अभी वो अंदर से खुलने वाला नहीं सिस्टम हुआ तो। इसको जब खोलेगा ना, इसको थोड़ा ऐसा वैसा वो ये नहीं करने के, फिर ये सब है ना, सब अलग अलग है, गिर जाएगा आप और दोबारा मिला नहीं पाएगा। वो छोटा वाला पिन वो भी ज़रूरी है। हाँ, एक एक चीज़ इसका ज़रूरी है। अभी थोड़ा सा इधर से इधर हो गया बस, अब वापस लगा नहीं पाएगा। लॉक खराब। एक बैठता तो दूसरा नहीं बैठता, दूसरा तो तीसरा नहीं बैठता है शायद। ये वाला है ना, ये बाल का माफी इधर उधर हुआ तो
मतलब किधर अंदर रहना चाहिए वो? बीच में ये देखिए, इधर जितना है ना उधर भी इतना है। अच्छा। और जब आप ये कवर लगा देगा ना, वो जाके इसको पकड़ लेगा, सेव कर देगा। हाँ ये इधर आके उसको पकड़ लेगा, इधर उधर आने को नहीं देगा। इधर घुस जाते ना ऐसे, इधर दोनों बाजू से उसको ये पकड़ लेता है। ये पहले अभी अंदर से खुल रहा है, बाहर से लॉक हो रहा है, ठीक है अभी। इसको किधर है भाई, उल्टा कर दिया था इधर, इसको